इतनी अच्छी लकड़ी देख के मम्मी को भी लालच आ गया है। लोग आ गए हैं, चाची ताई भाभी सब लोग घास से। ये मेन रास्ता ही नहीं बना देते लोग। ए पुहगो देखो, इसे 2 बार गरज रहा था बाघ। बाघ मन्नू को। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। मैं हूं ज्योति परिहार। स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके और मेरे यूट्यूब चैनल यूके वाली व्लॉग पे। आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। मैं भी एकदम बढ़िया हूँ, मस्त हूँ। तो हमारी आज की व्लॉग की शुरुआत हो रही है सुबह के 7:30 बजे से। और आज हम लोग जा रहे हैं जंगल। आज हम जंगल जा रहे हैं। वहाँ बाघ भी बास रहा था सुबह से। बाघ की आवाज़ आई पूरी 2 बार। सुबह से 2 बार गरज रहा था बाघ। बाघ। मन्नू को बोला हम 11 बजे से आ जाएंगे तो ठीक है, वरना बाघ खाएगा। नहीं वरना क्या, वरना तो जंगल आके हमको ढूंढ लेना। 11:30 बजे तक नहीं आए तो। चलो दोस्तों, आज वैसे इस बार का मैं पहली बार जंगल में घास काटने जा रही हूँ इस बार का। तो चलो, मम्मी तो कब से जा रही, 2-3 दिन मम्मी को हो ही गया है। क्या क्या लकड़ा कटाओ भावना, भावना बेटा ले जाऊं क्या? तो चलो दोस्तों, अब चलते हैं, देखते हैं आज का दिन कैसा जाता है। बाकी आप लोग यहाँ के सुंदर नज़ारे देखो। यार तुमने बाघ कहाँ पर देखा था? कहाँ पे है? उंगली तो लगा। इतनी करना है ना यार। तुम बोल दौड़ लगा दे हमने मिली बड़ी हुआ। उसने तुमको देख दिया था ना। मम्मी ले लग रहे दौड़। मैं बोल रही अगर इतनी पर बाघ दिखी थी तो हम घर को भाग जाते और पिरूग लेके। फिर भी मतलब भागना है, वो भी पिरूग लेके, खाली हाथ नहीं भागना है। इस बार हवा से, बारिश से बहुत सारे पेड़ गिरे हैं दोस्तों, वो भी रास्ते में ही। तो लोगों को बल को लागो अपन अपना जब हर दूसरे तीसरे दिन पहुंच जा रही है। पानी किधर जानी आओ ऊंचा। डर तो लगी है पर कैसे बोलूं। तो दगड़ियो यहाँ इदू लकाड़ छोड़े नहीं, तू बान यो देखो। भावना तो यार रहा भाई, घा हा अभी जा भाड़ में जा भाई। इतनी अच्छी लकड़ियाँ, सच में लकड़ियों को देख के तो मेरे को क्या ही बोलूँ, इतना अच्छा लगता है ना। भावना तैयार रहना। वैसे भावना बोल रही, वो तो मेरे व्लॉग ही नहीं देखती है, पर 1-2 दिन में आना है लकड़ी लेने के लिए। हाँ, पिरूक साफ़ करते हुए आ रही है क्योंकि आते टाइम धूप लगेगी तो पिरूक पूरा फिसलने वाला हो जाएगा। तो इसलिए दगड़ियो हम ये वाल घा काटनी भाई, ये तिमुल छमा, ये बाबली कुनी, यो घा काटनी भाई हम। मम्मी आराम से आना भाई। तो दोस्तों, इसको हमारी पहाड़ी में सॉन्ग बोलते हैं। इस सॉन्ग का नाम है गौल सॉन्ग। तो दोस्तों, ए पुहगो देखो, अब यो भैर भदेर बाजू तबला हजल। इतनी गर्मी में यहाँ से थोड़ा नीचे गई उतने में ही बाप रे। चलो अब आगे को चलते हैं। यहाँ नाम छू सैण मांग। चलो भाई, यहीं रहेंगे तो फिर तो। पिरूक से बना रखा है घोंसला। कौन से चिड़िया ने बनाया पता नहीं। करौली।
मम्मी एक तो ठुल्लो पोर्छु देख पा रहे हो बहुत में है के हुआ हरोड़ लेके खा गया। तो दोस्तों पहले से दिखते थे यार घोंसले ना मम्मी, पहली बार तो बाट बाटा नन नन बोट लो नहीं भाई, तो उमले घोंसला दिखी नहीं भाई। अच्छा तो अब चिड़िया ही नहीं है, घोंसला कहाँ से आएंगे। चलते चलते हम काफ़ी दूर आ गए हैं। ऐसा रास्ता है देखो, क्या करें अब, जंगलों में रास्ते कौन बनाएगा। अगर एक बार आवाज गई मैं तो यस घरू दौड़ लो, मैं तो घरू यस दौड़ लगू ना मम्मी। तुकली के लिजून एक इतना इतना जो लगाया है एक थोड़ा ही गद्दू तो बोल भी लगा है, गद्दू लगाया है सब क्या है। सर जा रहे हैं क्या वो तो सर भी जा रहे हैं करके हम मोड़ के टुकड़े क्यों लगा है बोल रही, क्या लगा है वो नहीं बता रही। गद्दू सड़ जा रहे हैं वैसे भी यार। पिछली बार तो वो वाले थे गोल वाले थे, पर अब इस बार जल्दी नहीं लग गए गद्दू। खत्म होने हैं जल्दी रहती है। हाँ खत्म हो जाए नीला आता ना गया ना खत्म होना है। अच्छा मुझे लगा अभी सीजन नहीं आया है। सीजन वन नहीं आ रहा है जो हम तो हम उसे लगा हो सीजन नहीं लगा वो देर ला रही है जेठ के महीने में गद्दू लगे हैं गोल वाले। जेठ के महीने में गोल वाले गद्दू लगे हैं किसी के वहाँ। हमारे वहाँ लग रहे हैं। यस डन भैया, यस डन भैया। यो दूर दूर तक तुमको यहाँ कोल नहीं दिखाई दे दगड़ियों, हम दोनों के अलावा और जंगली जानवर के अलावा और कोई भी नहीं। पता लग गया भाई बहुत, पानी नहीं लाए यार। हाँ सबसे बड़ी गलती, हम ना ज़्यादा पानी पीते नहीं है ना, इसलिए याद भी नहीं रही कि बोतल लाना है। अभी यहाँ गिधार बहुत तू वहाँ गिधार जो ना वहाँ भरा हमको खजल। इस हद तक लालच बढ़ गया है कि अब क्या करें, गाजे काटू लकार सिमरू दुइयो नो। चलो ले घास काटने के बाद अभी हमारे पास 6 हुए हैं और इतनी अच्छी लकड़ी देख के मम्मी को भी लालच आ गया है। जबकि और वक्त मैं लकड़ी इकट्ठा करूँगी ना बोलेगी लकड़ का ले जान चाहिए जो चीज़ों अरे वो चीज़ के लिए नहीं जानी, और आज खुद ही लकड़ी तोड़ रही। हमारे 6 हो गए हैं, अभी 2-3 और ढूंढते हैं, उसके बाद थोड़ा लकड़ियाँ ढूंढते हैं, फिर चलते सीधे घर को। अभी चेंज हो गया हमारा प्लान, पहले दोनों घास ले जा रहे थे पर अब मम्मी घास ले जाएगी, मैं लकड़ी ले जाऊँगी। वो कितना मस्त लकड़ी है यार, एकदम खतरनाक, देखो कितनी प्यारी लग रही है। कितने यहाँ पर इकट्ठा कर दिए हैं, थोड़ा बहुत ऊपर रखे हमने। पहुँच गए अपने यहाँ के स्कूल पे। स्कूल कितने पे एपी तू भी पहले को आगो खाबे तो दोस्तों सभी लोग आ गए हैं, चाची ताई भाभी सब लोग घास से। ये रहा इनका घास का यहाँ 5 यो अम्मा लाग दिखी ना आता ना, अम्मा को ना मन नहीं करने वाली तो अम्मा जिसको नहीं लागन ना पे वसीले ताई चाची हम तो ककड़ी के कुन्ना आती जैसी जैसी कनाऊ मम्मी छिन तो कनाऊ मम्मी चंपा मम्मी जैसी करना कुन्नो हम हाँ। तो अभी यहाँ पर छाया में बैठे हैं सभी लोग, थोड़ी देर में चलते हैं। ये जूती करो जूती मैंने नहीं किया, मम्मी इसी ने किया, इसी ने। और देखो ये बता तो चैन की लेने लग रही तुला फोन ये बताना है मैं चल कहाँ छू ट्यूशन कौन सी ट्यूशन? ओह अच्छा तो मैं ट्यूशन छुट्टी पड़ गई बाजार वाले कदू दिन तक
जुलाई को बुलाते। तो चलो दोस्तों, जो हम दिन पे लकड़ियाँ लेके आए थे इनको एक जगह पे इकट्ठा करके रख देते हैं। खाना खा लिया है तो चलो आज की वीडियो की एंडिंग करती हूँ। पसंद आती है तो लाइक करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। जी रहा जग रहा मेरा वीडियो देखने रहा। मिलती हूँ कल नेक्स्ट व्लॉग पर, तब तक के लिए बाय, गुड नाइट। आप लोग भी अपना ध्यान रखना। ओके बाय।